देख सकते हैं दोस्तों, सुबह का वक्त है। ये पीसी लोड कर रही है टिपर को, वोल्वो को। 2 मिनट लगते हैं मुश्किल से लोड होने में, 2 मिनट से भी कम का समय लगता है। काफ़ी बड़ा बकेट है इसका। वोल्वो की भारी भरकम मशीन है, 550 मॉडल नंबर है इसका पीसी का। और सामने लगी वोल्वो टिपर 460। देख सकते हैं एक बकेट में कितना माल आता है, कि बहुत बड़ा बकेट है इसका। बहुत हैवी मशीन है ये। सुबह का नज़ारा है दोस्तों माइंस का। ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें दोस्तों, ताकि आपको नए नए अपडेट मिलते रहें, नई नई जानकारियाँ आपको मिलती रहें।